समझा नहीं तू समझाने के बाद पागल हो गया ना दिल लगाने के बाद तुझको कहा था उसकी गली में मत जाया कर धरकने बढ़ गई ना नजरे मिलाने के बाद धड़कने बढ़ गई ना नजरे मिलाने के बाद उनसे कहना जब भी मिले नजर मिला कर मिले कई मतलम निकलते हैं नजर जुकाने के बाद कहने को तो हम भी उनसे खफा थे मगर सब कुछ भूल गया उसके मुस्कुराने के बाद सब कुछ भूल गया उसके मुस्कुराने के बाद एक मुकमल गजल पढ़ता हूं मतलब सुनिएगा कि आज कल बहुत सब लोग आई लव भी बोलते सुनिएगा कानपुर वाले भाईया बोले थे कि I love you बोलने से महबत नहीं होती जहां होती है वहां कहने की जरूरत नहीं होती तुमने उसने मजाग में ही सही दिल की बाते कह दी उसने मजाग में ही सही दिल की बाते कह दी हमारी तो मजाग में भी कहने की हिम्मत नहीं होती और कोई कुछ भी कहे इतना तो मैं भी जानता हूं फक्त लिवास से हुसन की हिफाज़त नहीं होती कभी गवर करना महबत उन्हीं को मिलती है कभी गवर करना महबत उन्हीं को मिलती है जिनकी नजर में महबत की एहमियत नहीं होती जिसके लिए पूरी गजल कही थी वो से सुनेगा की तुम्हें कोई कुछ कहे और हम खामोस रहें तुम्हें कोई कुछ कहे और हम खामोस रहें मेरी जात तुस्ते लडाई होती है नफरत नहीं होती मक्ता सुनिएगा कि शिवम महबत में अपनी कीमा तूची रखना यहां पर सस्ती चीजों की इज़त नहीं होती तू कहती है जफा को क्यों दफनाया नहीं है सच कहना तुझको पाके भी तुपाया नहीं है अए गम थोड़ी दर्या दिली कम कर तू मुझ पर मुद्द से तिरा साथी मुस्कुराया नहीं है मुद्द से तिरा साथी मुझ कुराया नहीं है और मेरे दर्वाजे पर दस्तक देती नहीं है खुसी लगता है खुदा ने मेरा घर ही दिखाया नहीं है आकरी शे सुनिएगा कि तुझको हर्जाई न कहे जमाना आ इसलिए तुझको हर्जाई न कहे जमाना इसलिए तेरा नाम तक गजलों में लाया नहीं है आकरी जमान कहे जमान षीयर सुनिए सुनिए नहीं है